अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स आज हम बना रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी आज हम मटन मखनी बिरयानी बना रहे हैं बकर है तो इसे घर पर बनाइएगा ये बनकर बेहद मज़ेदार तैयार होगी इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आएगा इसे दावत पर बनाइएगा या घर पर बनाइएगा सबको बेहद पसंद आएगी चले हम बनाना स्टार्ट करते हैं मटन मखनी बिरयानी बनाने के लिए चावल लिए हैं मैंने 300 ग्राम जिन्हें मैंने 20 मिनट पहले ही भिगो दिया था कच्ची के चावल हैं ये अच्छे तरीके से भीग चुके हैं अब हम इन चावलों को बॉईल कर लेंगे चावलों में मैंने तीन गुना ज़्यादा पानी ले लिया है इसके नीचे फ्लेम ऑन कर लेते हैं फ्लेम आपने इसके नीचे मीडियम रखनी है आपने चावलों को पूरा नहीं उबालना है सिर्फ एटी फाइव परसेंट उबालना है ये देखें चावल हमारे उबल चुके हैं मैं आपको दिखा देती हूँ ये देखें ऐटी फाइव परसेंट हमारा चावल गल चुका है थोड़ा सा रहता है बस आपने इतना ही उबालना है इसे छाननी में छान लिएगा बकरे का गोश्त लिया है मैंने 400 ग्राम जिसे कुकर लगाकर मैंने उबाल लिया है मैंने सादा पानी डालकर इसे उबाल लिया है ये देखें ये अच्छे तरीके से गल चुका है आपने इसे अच्छे तरीके से गला लेना है अब एक पतीली ले ली है मैंने इसके नीचे हम फ्लेम ऑन कर लेंगे फ्लेम आपने इसके नीचे मीडियम से लो रखनी है वन फोर्थ कप मैंने मक्खन का ले लिया है मक्खन को आपने पूरी तरह पिघलाना नहीं है एक चम्मच भरकर ले लिया है मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है दोनों चीज़ों को एक साथ भून लीजिएगा इतनी देर भूनिएगा कि लहसुन अदरक ब्राउन हो जाए चम्मच इसमें मुसलसल चलाते रहिएगा ये देखें लहसुन अदरक ब्राउन हो गया है अब एक कप और एक कप से ऊपर वन फोर्थ कप मैंने टमाटर की प्योरी ले ली है वो मैंने इसमें ऐड कर दी है टमाटर की प्योरी को आपने इतनी देर पकाना है कि ये अच्छे तरीके से भुन जाए तेल अलग हो जाए और मसाला अलग हो जाए रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें वीडियो को लाइक कर दिया करें और शेयर कर दिया करें और बेल आइकन के बटन को दबा दिया करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले ये देखें प्योरी भुन गई है अच्छे तरीके से अब हम इसके अंदर ड्राई स्पाइसिस ऐड करना स्टार्ट करते हैं एक चम्मच भर कर मैंने पेपरिका पाउडर का ले लिया है वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है आधा चम्मच मैंने सुरख लाल मिर्च का लिया है वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है आधा चम्मच भरकर मैंने लिया है नमक का वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं एक बार इसमें चम्मच चला दिएगा ताकि मसाला अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए दो लीमू ले लिए लिए थे मैंने ज़रा बड़े साइज़ के थे उनका रस निकाल लिया है मैंने वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है अब एक मिनट तक इसको पका लिएगा ये एक मिनट हो गया है इसको पकते हुए चम्मच इसमें थोड़ी थोड़ी देर के बाद चलाते रहिएगा अब वन फोर्थ कप मैंने फ्रेश क्रीम का ले लिया है वो मैंने इसमें ऐड कर दी है फ्रेश क्रीम को इसमें ऐड करने के बाद दो से तीन मिनट तक अच्छे तरीके से पका लिएगा चम्मच इसमें मुसलसल चलाते रहिएगा ये तीन मिनट गुज़र चुके हैं एक बार मैं इसमें दोबारा से चम्मच चला दूँगी जो गोश्त हमने उबाल कर रखा था मटन का वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी। मटन ऐड करने के बाद आप इसे एक से दो मिनट तक पका लिएगा ये देखें दो मिनट गुज़र चुके हैं मसाला हमारा रेडी है मैं इसके नीचे फ्लेम ऑफ कर दूंगी। अब एक पतीली ले ली है मैंने फ़्लेम इसके नीचे नहीं जलाई है जो चावल हमने उबाल कर रखे थे वो ले लिए हैं मैंने आधे चावलों की तय हम इसमें लगा देंगे जो मसाला हमने बना कर रखा था वो इसके ऊपर डाल देंगे मसाले को चारों तरफ अच्छे तरीके से फैला कर डाल दिएगा ये देखें इस तरीके से ये सारा मसाला डाल दिया है मैंने ये देखें चारों तरफ फैला हुआ है जो बाकी के चावल बचे हुए हैं वो मैं इसके ऊपर डाल दूँगी ये भी चारों तरफ फैला कर डाल दिएगा इस तरीके से अब एक बड़ा टमाटर ले लिया था मैंने जिसके स्लाइस कर लिए हैं वो हम इसके ऊपर लगा देंगे चारों तरफ फैला कर लगा दिएगा तीन हरी मिर्चें ले ली थी मैंने जिन्हें बारीक बारीक काट लिया है वो हम इसके ऊपर फैला कर डाल देंगे इस तरह से डाल दिएगा आधा कप लिया है मैंने हरे धनिए का जिसे बारीक बारीक चॉप कर लिया है वो हम इसके ऊपर फैला कर डाल देंगे इसकी बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आएगी इसके अंदर थोड़े से फूड कलर को पानी में डालकर मैंने मिक्स कर लिया है वो हम इसमें ऐड कर देंगे कलर के लिए दोनों तरफ इस तरीके से डाल दिएगा अब मैं इसको कवर कर दूंगी दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर आज आपने इसके नीचे बिल्कुल दम वाली रखनी है अब एक आलू ले लिया है मैंने जिसका छिलका उतार लिया है आलू मैंने बड़े साइज का लिया है चारों तरफ से आलू के एजिस काट लिएगा और इसे चोरस कर लिएगा इस तरह से ये देखें चारों तरफ से एजिस उतार लिए हैं मैंने ये हिस्सा नहीं लेना है आपने अब इस तरह से लंबाई के रुख में इसे काट लीजिएगा और इसे फिंगर की शेप दे दिएगा इस तरीके से अब मैं इसके छोटे छोटे स्लाइस काट लूँगी इस तरह से ये देखें अब इन को हम फ्राई कर लेंगे देखें तेल में डाल दिया है मैंने इन्हें फ्राई होने के लिए हम इन्हें गोल्डन ब्राउन कर लेंगे चम्मच इनके अंदर थोड़ी देर के बाद चला दिएगा ये देखें आलू हमारे फ्राई हो गए हैं अब हम इन्हें निकाल लेंगे छाननी के अंदर सारे आलू छाननी में निकाल लिएगा और इनका तेल भी अच्छे तरीके से निकाल लिएगा दस मिनट गुज़र चुके हैं बहुत ही मज़ेदार खुशबू आ रही है मैं दिखा देती हूँ आपको ये देखें एक एक दाना बिल्कुल अलग है चावलों का कितना ज़बरदस्त इसका लुक आया है हम इसे मिक्स कर लेते हैं और डिश आउट करते हैं ये देखें कितनी ज़बरदस्त बिरयानी बनकर ये तैयार हुई है कितनी कलरफुल है एक एक दाना इसका अलग है जायका इसका बेहद लाजवाब होगा सारी बिरयानी को हम डिश आउट कर लेंगे बिरयानी निकाल ली है हमने डिश के अंदर अब मैंने प्याज ब्राउन कर ली थी आधा कप ब्राउन प्याज का ले लिया है मैंने प्याज को हाथों में अच्छे तरीके से मसल कर चारों तरफ इसके ऊपर डाल दिएगा इससे इसका फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त हो जाएगा ये मैंने सारी प्याज डाल दी है अदरक का आधा इंच का टुकड़ा ले लिया था मैंने जिसे मैंने बिल्कुल बारीक करके लंबा लंबा काट लिया है वो हम इसके ऊपर फैला कर डाल देंगे चारों तरफ ये सारी अदरक डाल दी है मैंने इसके ऊपर जो चिप्स हमने फ्राई करके रखे थे वो हम इसके ऊपर डाल देंगे चारों तरफ फैला कर डाल दिएगा ये सारे चिप्स डाल दिए हैं हमारी बेहतरीन खुशबूदार कलरफुल बिरयानी बिल्कुल रेडी है इस रेसिपी को घर पर ट्राई करिएगा और ईद पर तो ज़रूर बनाइएगा जायके में बहुत ही उमदा और लाजवाब आएगी और खाने वाला आपकी तारीफ़ ज़रूर करेगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी